आज के विशेष चक्र ध्यान में आप सबका स्वागत है। ध्यान मुद्रा में बैठ जाएं और अपना ध्यान चक्रों को चार्ज करने पर लगाएं। जब मंदिर में घंटा बजता है तो उसकी कितनी देर तक हमें आवाज़ सुनाई देती है, वाइब्रेशन सुनाई देती है। इसी तरह से जब घंटी की वाइब्रेशन के साथ अपने चक्रों को चार्ज होता हुआ महसूस करोगे तो एक अलग ही ऊर्जा का अनुभव होगा। अपना ध्यान मूलाधार चक्र पर लगाएं और बेल की आवाज़ के साथ उसको मिक्स कर दें और उसको वाइब्रेट होता हुआ अनुभव करें, उसको एक्सपेंड होता हुआ अनुभव करें। अब अपना ध्यान स्वादिष्टान चक्र पर लेकर के जाएं और बेल की वाइब्रेशन के साथ उसे ऊर्जान्वित होता हुआ महसूस करें। अब अपना ध्यान मणिपुर चक्र पर लेकर के जाएं और महसूस करें कि आपका मणिपुर चक्र विस्तृत होता जा रहा है, ऊर्जावान होता जा रहा है। वाइब्रेशन को महसूस करें। अब अपना ध्यान अनाहत चक्र पे लेकर के जाए और अनाहत चक्र को विशाल होता हुआ महसूस करें। इस बेल के साथ वाइब्रेशन को पूरा पूरा महसूस करें।
अब अपना ध्यान थ्रोट चक्र पर लेकर के जाए। थ्रोट चक्र को बहुत विशाल होता हुआ महसूस करें और साथ ही साथ वाइब्रेशन महसूस करें। अब अपना ध्यान आज्ञा चक्र पर लेकर जाए, थर्ड आई चक्रा पर, और महसूस करें कि थर्ड आई चक्रा पर एक बहुत तेज वाइब्रेशन हो रही है। थर्ड आई चक्रा विशाल होता जा रहा है, विस्तृत होता जा रहा है। अब अपना ध्यान क्राउन चक्रा पर लेकर के जाए। क्राउन चक्रा का यूनिवर्स के साथ कनेक्शन महसूस करें, उसको एनर्जाइज होता हुआ महसूस करें, उसमें एक बहुत ज़बरदस्त वाइब्रेशन को महसूस करें। बेल की वाइब्रेशन के साथ उसकी वाइब्रेशन को महसूस करें।